अस्सलामुअलैकुम। जी ताहिर मोहम्मद बात कर रहा हूँ। अल मसूम साइकिल नादराबाद बेदिया रोड से बात कर रहा हूँ। ये मेरे पास एक वाल्डो कुर्सी आई है तैयार होने के लिए। इसका एक तो जैक नया डाला है, एक मशीन नई डाली है। आप चेक कर सकते हैं दोनों। ये चेक कर सकते हैं। आपकी भी अगर कुर्सी कोई ख़राब है, पंजा व्हील जैक मशीन कोई भी ख़राबी है तो आप मेरे पास मरम्मत के लिए ला सकते हैं। मेरे पास नई नई चीज़ें भी होती हैं, हर चीज़ नई डालती हैं।